हेलो, आज की जो मेरी टॉपिक है वो है बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। कोई नहीं है दोस्त तो एक दूसरे से कम, बेटा है अगर हीरा तो बेटी है मोती। बेटे भी पराए होते हैं, उठकर पानी नहीं लेने वाले, अब कपड़े खुद से धोते हैं। घर के लाडले थे जो अब अकेले में रोते हैं। सिर्फ बेटियां ही नहीं दोस्तों बेटे भी पराए होते हैं। सरदर्द होने पर दिन भर बिस्तर पर पड़े रहने वाले, अब तबीयत खराब होने पर काम से ब्रेक नहीं लेते। दिन भर सोने वाले अब काम के चक्कर में पूरी पूरी रात नहीं सोते। बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। अंधेरों से डरने वाले अब अंधेरों में ही ड्यूटी करते हैं। पापा के डांटने पर मम्मी से शिकायत करने वाले अब जमाने की बात भी सुन लेते हैं। बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। बेटियां ही नहीं बेटे भी पराए होते हैं। जो तकियों के बिना कहीं भी सोने से कतराते थे, आकर कोई देखो तो वो कहीं भी अब सो जाते हैं। खाने में 100 नखरे वाले अब कुछ भी खा लेते हैं। अपने रूम में किसी को भी नहीं आने देने वाले अब एक बिस्तर पर दोस्तों के साथ, रूममेट के साथ सो जाते हैं। अपनों से अपना रुख मोड़ जाते हैं, अब बेटे भी अपना घर छोड़ जाते हैं। दोस्तों से टूट जाता है राब्ता, नई मंजिल तलाशते हैं। लड़के हैं ना तो रोते नहीं, आंसुओं को खुशियों के कंबल में छुपाते हैं। दुल्हन तो नहीं बनते पर अब बेटे भी अपना शहर अपना वतन छोड़ जाते हैं। अब बेटे भी अपना शहर अपना गांव अपना वतन छोड़ जाते हैं। अपना दर्द सबसे छुपाते हैं, हर तकलीफ में मुस्कुराते हैं। सबके चेहरे पर मुस्कान लाते हैं पर अपने माथे की हर शिकन को छिपाते हैं। लड़के हैं आंसू कहाँ बहाते हैं, प्यार भले ना जताएं पर अपने सारे फर्ज बखूबी निभाते हैं। सबकी परेशानी समझ जाते हैं पर अपनी उलझने किसी को नहीं बताते हैं। बेटे हैं आंसू कहाँ बहाते हैं, घर को मिस करते हैं लेकिन कहते हैं बिल्कुल ठीक है। सौ सौ ख्वाहिश रखने वाले अब कहते हैं कुछ नहीं चाहिए। पैसे कमाने की ज़रूरत में वो घर से अजनबी भी बन जाते हैं। बेटे हैं कहाँ रोते हैं, कहते हैं बेटियाँ पराई धन होती हैं, एक ना एक दिन उसे घर छोड़कर जाना पड़ता है। लेकिन मैं कहती हूँ बेटे भी पराए होते हैं। बना बनाया खाना आगे लेकर खाने वाले अब अपना खाना खुद बनाते हैं। माँ बहन का खाना अब वो कहाँ खा पाते हैं। कभी थके हारे भूखे भी सो जाते हैं, बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। मोहल्ले की गलियां जाने पहचाने रास्ते जहां दौड़ा करते थे, अपनों के वास्ते माँ बाप दोस्त सब पीछे छूट जाते हैं। तन्हाई में करके याद लड़के भी आंसू बहाते हैं, बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। बेटे भी घर छोड़ जाते हैं, बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। जो कभी अंधेरों से लड़ते थे वह आज उजालों से डरने लगे हैं। जो हमेशा अपने बहनों से लड़ते थे वह आज चुप रहने लगे हैं। खाने में भाई बहन से लड़ने वाले आज कुछ खाकर सो जाते हैं, क्योंकि बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। अपने बिस्तर पर किसी को बैठने नहीं देने वाले, सोने नहीं देने वाले आज सबके साथ कहीं भी सो जाते हैं। हजारों ख्वाहिशें रखने वाले अब समझौता कर जाते हैं, मम्मी के हाथों से खाने वाले आज खुद जले पके बनाकर कुछ भी खा लेते हैं। बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। अपना दर्द सबसे छुपाते ही, हर तकलीफ में मुस्कुराते ही, सबके चेहरे पर मुस्कान लाते हैं पर अपने माथे की हर शिकन को छिपाते हैं। बेटे हैं आंसू कहाँ बहाते हैं, अपना फर्ज बखूबी निभाते हैं। सबकी परेशानी समझ जाते हैं पर अपनी उलझने किसी को नहीं बताते हैं। बेटे हैं आंसू बहाते हैं। कुछ वादे थे कुछ सपने थे, जो सपने थे वो अपने थे, पिरोए थे आंगन में लम्हे, कुछ खट्टे कुछ मीठे, रोए थे बिछड़ कर भी वो आंखों के पल अपने थे। छूट गए वो वादे वो यादें, जो टूटे वो अपने थे। चंद कागजों की तलाश में वो अपना वतन छोड़ गए, चंद कागजों की तलाश में वो अपना गांव शहर छोड़ गए। वक्त के साथ बुढ़ापे में जिन हाथों की लाठी बनना था, उन्हें आज उन्हीं के हाथों में चंद कागज छोड़ चले। अब आते हैं वो तो पतझर में बहारों की तरह, सालों में हो कहीं वो ईद दिवाली की तरह। लोग कहते हैं बेटियां पराई होती हैं, वक्त के इस दौर में बेटे भी पराए होते हैं। चंद कागजों के लिए वो अपना चमन छोड़ चले, वक्त के इस दौर में अब बेटे भी पराए हो चले।
बेटियां ही नहीं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं, बेटियां ही नहीं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा।